हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल टेक्नोलॉजी हिंदी। आज मैं आप लोगों के सामने एक ईयरफोन्स का अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, जिसका मॉडल नंबर है TW3। ये ईयरफोन्स आप लोगों को मालूम है, ये ईयरफोन्स बहुत अच्छा ईयरफोन्स है, जिसका हाई फाई साउंड भी है, दोनों साइड में कॉलिंग भी हो सकता है, बैटरी भी अच्छा है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर ज़रूर कमेंट कीजिए ये आपको वीडियो कैसा लगा। और जो मेरा चैनल में नया है उसको मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये है वो ईयरफोन्स का फेस, कुछ इस तरह से दिखता है ईयरफोन्स। चलिए अभी इसका बैक साइड दिखाता है। दोस्तों, बैक साइड में कुछ इसका डिटेल्स लिखा हुआ है, जिसका चार्जिंग कॉस्ट और कौन सा चीज़ इसके साथ रहेगा या क्या चीज़ इसको इसके साथ मिलेगी, वही चीज़ इसका डिटेल्स इधर लिखा हुआ है। और ये मेड इन चाइना का है। तो इसका किसके साथ यूज़ कर सकते हो वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, ये ईयरफोन्स आप मोबाइल, टैबलेट एंड लैपटॉप के साथ यूज़ कर सकते हो। ये तीनों चीज़ों में अवेलेबल है। और इसका जो बैटरी है इसका बैटरी है 360 आवर का है और चार्जिंग टाइम है 2 आवर्स। आप कंटिन्यू इसको प्ले करेगा तो 3 घंटा इसका प्ले टाइम होगा। 3 घंटा आप इसको यूज़ कर सकते हो कंटिन्यू। और इसका जो प्रोसेसर है प्रिक्योरसी है 2.40 GHz का है। और बैटरी है 30 mAh का, 30 to 300 mAh का इसका बैटरी है, जो इस साइड में इधर लिखा है। पूरा डिटेल्स इधर ही है। चलिए और भी कुछ दिखाते हैं आप लोगों को। तो दोस्तों, ये है इसका टच, ये ईयरफोन्स आप लोगों को टच सेंसर में मिलेगा, टच सेंसर में। साथ में वाटर प्रूफ भी मिलेगा और लॉन्ग बैटरी लाइफ भी है। और सपोर्ट सीरी, जो लोग आईफोन यूज़ कर सकता है, आईफोन यूज़ करता है, उन लोगों के लिए ये ईयरफोन्स बहुत अच्छा है, क्योंकि ये सपोर्ट सीरी के लिए एकदम बेहतरीन ईयरफोन है। सपोर्ट सीरी है, तो आसानी से सीरी को आप यूज़ कर सकते हो इस ईयरफोन के थ्रू। तो चलिए इसको आज मैं अभी अनबॉक्स करने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब आप बॉक्स को ओपन करोगे, पहले ईयरफोन्स का कुछ इस तरह से ईयरफोन्स का बॉक्स आएगा। पहले कुछ इस तरह से आएगा, क्योंकि ये डिजिटल है इसलिए। तो दोस्तों, ये कुछ इस तरह से आता है। ये फ्रंट साइड है, ये बैक साइड है। बैक साइड में आपको एक बटन भी मिलेगा और साथ में एक छोटा सा लाइट भी मिलेगा। चलिए दोस्तों, इसको ओपन करने से पहले इसके साथ में जो सामान मिलेगा, कुछ चार्जिंग केबल्स सब देख लेता है। चलिए बढ़ते बॉक्स की तरफ। तो बॉक्स के अंदर में आपको एक चार्जिंग केबल मिलेगा, जो आईफोन का सिस्टम बनाया चार्जिंग केबल। ये कतर से ये चीज़ मिलेगा, शायद इंडिया में दूसरा केबल मिलेगा। और साथ में आपको ईयरफोन यूज़ करने के लिए कुछ इस तरह से ये मिलेगा, रबर मिलेगा, और साथ में एक रबर का सपोर्ट मिलेगा। और इसका क्विक गार्ड, जो इसका डिटेल्स, इसका कुछ TW3 का क्विक गार्ड मिलेगा, जिसका डिटेल्स इसमें कैसे आप यूज़ करेंगे, उसका चार्जिंग केबल, पूरा डिटेल्स इसमें लिखा होगा।
और साथ में आपको क्या मिलेगा, साथ में वारंटी कार्ड। चलिए अभी दूसरा इसको ओपन कर लेता है। तो पहले आपको क्या करना है, पहले इसको ओपन करने से पहले आप लोगों को एक बात बताने वाला हूँ। इसका जो सेंसर है वो टच सेंसर है। तो इसको जब आप कनेक्ट करोगे मोबाइल के साथ तो बहुत ही प्योरली करो, क्योंकि ये कुछ इस